मेरा नाम शिवम, ये खुशबू जी ने बताया। आप सबका धन्यवाद। मैं यहाँ से शुरू करता हूँ कि नए साल में और क्या हो जाए, नए साल में और क्या हो जाए, तुम्हारी दिली तमन्ना हकीकत हो जाए, तुम्हारी दिली तमन्ना हकीकत हो जाए। तुम्हें इश्क हो और हो मुकम्मल भी, तुम्हें इश्क हो और हो मुकम्मल भी। हमारा क्या है, बस एक दो गज़ल हो जाए, बस एक दो गज़ल हो जाए। शुक्रिया। तेरे हक में भी ये दुआ है मेरे दोस्त, तेरे हक में भी ये दुआ है मेरे दोस्त। तेरी मेहनत का अब तो कोई फल हो जाए, तेरी मेहनत का अब तो कोई फल हो जाए। जिसको मैंने चाहा वो किसी और का हो गया, जिसको मैंने चाहा वो किसी और का हो गया। ये दुआ है मेरी जान कि अब तो वो भी तेरा हो जाए। शुक्रिया। 7 जन्मों का वास्ता उससे इसी जन्म निभाना, 7 जन्मों का वास्ता उससे इसी जन्म निभाना। किसी और जन्म तो तू भी मेरा हो जाए, किसी और जन्म तो तू भी मेरा हो जाए। तेरी हर बात सच्ची लेकिन अश्क गवाही क्यों नहीं देते, तेरी हर बात सच्ची लेकिन अश्क गवाही क्यों नहीं देते। कह रहे हो शहर में दिल नहीं लग रहा, मेरी जान हमारे शहर में पाँव धर क्यों नहीं देते, हमारे शहर में पाँव धर क्यों नहीं देते। उस शहर में कोयलें गाती भी तो नहीं, उस शहर में कोयलें गाती भी तो नहीं। और एक तुम हो कि सदाएं क्यों नहीं देते, एक तुम हो कि सदाएं क्यों नहीं देते। मेरे अल्फाज अच्छे हैं आवाज़ नहीं तुमने कहा, मेरे अल्फाज अच्छे हैं आवाज़ नहीं तुमने कहा। मेरी जान इन अल्फाजों को आवाज़ क्यों नहीं देते। तुमने कहा था लड़का लड़की एक समान, ये मॉडर्न ज़माने का काफ़ी हो रहा है कि तुमने कहा था लड़का लड़की एक समान। मेरी जान कभी कभार कॉफ़ी का बिल तुम क्यों नहीं देते। शुक्रिया। मैंने इस उम्मीद में ली दफ्तर से छुट्टी, मैंने इस उम्मीद में ली दफ्तर से छुट्टी। मुझको बुलाएगी वो ज़रूर जन्मदिन पर, मुझको वो बुलाएगी ज़रूर जन्मदिन पर। मेरी आंखें कितनी बेबस थी उस शाम, मेरी आंखें कितनी बेबस थी उस शाम। मेरे होते जब किसी और ने काटा केक जन्मदिन पर। उसकी बेरुखी ने उसका सिर्फ इतना नुकसान किया, उसकी बेरुखी ने उसका सिर्फ इतना नुकसान किया। मैंने सिर्फ बधाई भेजी पड़ा शेर नहीं जन्मदिन पर। सभी के हिस्से आया उसके हाथ लगा के, एक हम ही निकले अभागे जन्मदिन पर। अब मैं आता हूँ अपने समेटकर मिठास पहाड़ों से समंदर में जाके खारा हो गया, समेटकर मिठास पहाड़ों से समंदर में जाके खारा हो गया। मैं भी काम का था गांव में, तेरे शहर में आवारा हो गया, तेरे शहर में आवारा हो गया। शुक्रिया। हाशिए पर पहाड़, ये मेरी एक कविता है, आप लोग पसंद भी करते हैं अगर किसी ने सुनी है। मैं हाशिए पर रखा गया पहाड़ का एक गांव बोल रहा हूँ। मैंने नहीं देखा यहाँ 2 बुज़ुर्गों को शिक्षा की बातें करते, घंटों बतियाती महिला पुरुष नहीं लाती ज़ुबां पर स्वास्थ्य चिकित्सा की बातें। और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। मैं हाशिए पर रखा गया पहाड़ का गांव बोल रहा हूँ। मैंने नहीं देखा किसी युवा को बच्चों से घिरे, उनसे बातें करते कि उन्हें क्या पढ़ना चाहिए, पढ़ाई उनकी ज़िंदगी को कैसे मुतासिर करती है। और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। मैं हाशिए पर रखा गया पहाड़ का गांव बोल रहा हूँ। नहीं कहती विवाहित लड़कियां नवयुवतियों से, नहीं कहती विवाहित लड़कियां नवयुवतियों से कि विवाह का बोझ असहनीय तक हो सकता है। उन्हें नहीं रोकती नन्ही उम्र में शादी करने से, उन्हें पढ़ाई के लिए जागरूक नहीं करती, खुद के दम पर जीने की लालसा उनमें नहीं भरती। और तब
मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। मैं हाशिए पर रखा गया पहाड़ का गांव बोल रहा हूँ। यहाँ शिक्षक सिर्फ किताबों तक सीमित बांटता है ज्ञान, जिसका सिवा परीक्षा के नहीं होता कहीं उपयोग। शुक्रिया। यहाँ शिक्षक सिर्फ किताबों तक सीमित बांटता है ज्ञान, जिसका सिवा परीक्षा पास करने के नहीं होता कहीं उपयोग। पहाड़ में नियुक्ति मात्र से शिक्षकों की फूलने लगती है सांसें, उनका ज्ञान खाने लगता है हिचकोले, और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। पहाड़ में नियुक्ति मात्र से चिकित्सकों की फूलने लगती है सांसें, और अचानक घेर लेती है उन्हें कई बीमारियां, और काम की वो फाइलें जो चली है शहर से पहाड़ की तरफ। काम की वो फाइलें जो चली है शहर से पहाड़ की तरफ, गांव से दूर कहीं उकाल लगती पगडंडी पर तोड़ देती है दम, और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। शुक्रिया। मेरे वजूद और विकास की बातें भी सैकड़ों मील दूर होती किसी 5 सितारा होटल में। मेरे वजूद और विकास की बातें भी सैकड़ों मील दूर होती किसी 5 सितारा होटल में। मैं यहाँ किसी दोयम दर्जे के अस्पताल की आस में मर जाता हूँ, और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। पहाड़ में बसे गांव का आदमी जानता है मुसीबतों से जूझना, क्योंकि वो सदा ही रहा है जंगलों के करीब, जानवरों के करीब। छोटी छोटी पगडंडियों पर तेजी से कदम भरना, जिंदगी के सामानों का बोझ खुद के कांधों पर ढोना, बीमार किसी शख्स को मीलों दूर अपने कांधे पर ले जाना, लेकिन सरकार से सवाल अपने हक की आवाज़ नहीं करना जानता, और तब मैं और पहाड़ रह जाते हैं हाशिए पर। मैं हाशिए पर रखा गया पहाड़ का गांव बोल रहा हूँ। शुक्रिया दोस्तों।